राधे राधे दोस्तों, मेरे यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। मशीन में ये कट कट की आवाज़ क्यों आती है, आज हम इस वीडियो में देखेंगे। मशीन के शटर में धागा चला जाने से मशीन में कट कट की आवाज़ आ सकती है और मशीन टाइट चलती है। आज हम शटर को खोलना और फिर लगाना सीखेंगे। पहले हम इन दोनों नटों को खोलेंगे पेचकश की मदद से, और फिर मैं आपको लगाना भी बताऊंगी। तो दोस्तों, आप एंड तक वीडियो को देखते रहिएगा ताकि आपको अच्छे से समझ में आए। इस प्रकार से हम इसको निकाल देंगे और इसको साफ करके और इसमें ऑयल डालेंगे और फिर इसको लगाएंगे। और दोस्तों, अगर मशीन के शटर में धागा चला जाए और मशीन कट कट की आवाज़ करे तो उसी टाइम शटर को खोलकर फिर लगाना चाहिए, ताकि मशीन लंबे समय तक अच्छे से चले। और मशीन में कट कट की आवाज़ तेल नहीं डालने के कारण भी आ सकती है। इस प्रकार से हम इस शटर को लगाएंगे। और दोस्तों, शटर को लगाते समय ध्यान रहे कि सुई टूटे नहीं। इस प्रकार से हम एक बार ट्राई करेंगे कि ये सही से लगा कि नहीं लगा। इसके बाद ही हम नट लगाएंगे। हम इस प्रकार से दोनों नटें लगा देंगे। दोस्तों, आपको मशीन के बारे में और जानना हो तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब करिएगा, ताकि मैं और वीडियो बना सकूं। इस प्रकार हम पेचकश की मदद से इन दोनों नटों को टाइट कर लेंगे, ताकि ये शटर हिले नहीं, या फिर थोड़ा भी अगर ढीला रहेगा तो ये सुई टूट सकती है। तो दोस्तों, अब हम इसको चलाकर भी देख लेंगे कि ये सही से लगा कि नहीं लगा, और मशीन में कट कट की आवाज़ बंद हुई या नहीं हुई। क्योंकि मशीन में कट कट की आवाज़ अधिकतर चांस में धागा शटर में जाने से ही आती है। तो दोस्तों, अब ये मशीन बिल्कुल सही तरीके से चल रही है।